सबसे पहले हमको करना है भस्त्रिका, जो ऊष्मा को अवशोषित करता है, शरीर के अंदर गर्मी लाता है। तो कैसे करना? 2-3 तरीके हैं इसके, कई प्रकार हैं भस्त्रिका करने के। तो पहला प्रकार मैं आपको बताता हूँ। दोनों हाथों को ध्यान मुद्रा में रखेंगे और श्वास को भरना छोड़ना दोनों नासिकाओं से। अगर हृदय के रोगी हैं तो मत करिए, अस्थमा के रोगी हैं तो मत करिए, सामान्य व्यक्ति इतनी तेज कर सकता है। अगर हृदय के रोगी हैं तो धीरे-धीरे करना। किसी प्रकार की कोई समस्या है आपको तो धीरे-धीरे करना है, एकदम से ऐसे नहीं करना।